हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ न्यूज। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे वीडियो को नए देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक देखें। तो फ्रेंड्स, कुका कफ सिरप का प्रयोग निम्न बीमारियों, स्थितियों और लक्षणों के उपचार, नियंत्रण, रोकथाम और सुधार के लिए किया जाता है। जैसे सबसे पहले हम इसके प्रयोग के विषय में जान लेते हैं। तो इसका प्रयोग खांसी, गले में खराश, दमा, सामान्य जुखाम, त्वचा संबंधित विकारों जो आपके गले में हो, बुखार जो आपके गले से संबंधित आपको खांसी हो और उसके साथ साथ आपको बुखार भी हो, और जैसे खांसी से संबंधित आपको बलगम हो और जो बलगम जैसी खांसी हो और कब मतलब आपके गले में खरखराहट हो और बेचैनी जैसी महसूस होते हो और कुछ घोटने पे आपको गले में काटा होता हो जो मतलब आपके गड़ता हो, ऐसी कोई भी आपको महसूस या खांसी आ रही है तो वहाँ पे आप इस कुका कफ फाइटर सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। तो अब फ्रेंड्स, इसके साइड इफ़ेक्ट के विषय में बात कर लेते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट कुछ है नहीं, क्योंकि ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है। लेकिन आपको यदि कुछ दुष्प्रभाव दिखता है तो आप जो आपको आपके रोग से अनभिज्ञ हो तो वहाँ पे इस मेडिसिन का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। जैसे बॉडी में लाल लाल चकत्तों का पड़ना और खाना का अपच होना, ऐसी कोई समस्या आपको दिखती है तो वहाँ पे इस सिरप का प्रयोग करना आप बंद कर दें। और भी जैसे इस सिरप का प्रयोग कम ना करें। जैसे आपको दिल की बीमारी है या बच्चे हैं या मधुमेह है या मोटापा है तो वहाँ पे इस सिरप का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और फ्रेंड्स, इसमें कुछ सावधानियां भी होनी चाहिए कि आप इस सिरप का प्रयोग कर रहे हैं तो कुछ और सिरप का अगर यदि आप पहले से प्रयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे उन सिरप का प्रयोग करना बंद कर देना चाहिए, फिर उसके बाद इस सिरप का प्रयोग करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब इसके हम डोजेस के विषय में भी जान लेते हैं कि इस टैबलेट का कैसे आप प्रयोग कर सकते हैं। सॉरी, इस सिरप का आप कैसे प्रयोग कर सकते हैं। तो इस सिरप का प्रयोग, जैसे आपको 10 ml, जो 10 साल के ऊपर हैं वह 10 ml इस सिरप को हिलाने के बाद सेक वेल बिफोर, तो आपको सिरप को सेक करने के ही यूज करना है। 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आप देख सकते हैं, भोजन के बाद ही देना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण आपको चेतावनी या आपको ध्यान देने योग्य कुछ बातें हैं। जैसे इस सिरप का प्रयोग करने के बाद आपको जल का प्रयोग नहीं करना है और वो भी कम से कम 1 घंटे तक। तो फ्रेंड्स, इसमें जैसे आप बॉक्स पे देख सकते हैं, खांसी से तुरंत आराम, बलगम वाली खांसी से मुक्ति, और ये तुलसी कफोत्सारक मतलब सिरप है जो तुलसी फ्लेवर है इसमें, और एलर्जी कफ के लिए उत्तम भी है। इसमें काफ़ी आप कंपोजिशन दे सकते हैं। इसमें तुलसी और भी बहुत सी चीज़ें मिलाई गई हैं जो आयुर्वेदिक है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इसकी प्राइस सर जो देख रहे हैं आप 78 रुपीज़ है। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इस मेडिसिन को आप किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन ले सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल वाली घंटी को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो आपके चैनल और आपके मतलब यूट्यूब चैनल पर पहले पहुंचते रहें। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।